अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी टिप्स विद डैश। अच्छा जी, आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको खांसी हुई है, खुश्क खांसी का इलाज बताऊंगी मैं। और बहुत ज़्यादा तकलीफ जो होती है, सीने में दर्द हो जाता है, पसलियों में दर्द हो जाता है, खांस के आपने करना क्या, आपने खजूरें ले लेनी है, ठीक है। 6 खजूरें ले लेंगे आप और इसे आप बॉईल करेंगे आधा किलो दूध में। हल्के चूल्हे पे पकाएंगे, आप तेज़ चूल्हा नहीं करेंगे, हल्के चूल्हे पे आप थोड़ी सी देर इसे पकाएंगे अच्छे से। जब ये पक जाए, खजूरें गल जाएँ, तो आपने इसको उतार लेना है और इसको आपने दिन में 3 टाइम पीना है। इस दूध को आप दिन में 3 बार यूज़ करेंगे, एक एक कप करके। इंशाल्लाह जो है आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी।